टॉमी जल्दी आओ। हाँ मालकिन आ रहा हूँ। ये रहा तुम्हारा खाना। टॉमी आराम से खाना खाना, मैं जल्दी घर वापस आऊंगी। ठीक है, बाय। मेरी मालकिन मेरा कितना ध्यान रखती है, मुझे भी उनके लिए कुछ स्पेशल करना चाहिए। तो फिर आज मैं मछली पकड़ूंगा और उसको बनाऊंगा, फिर मालकिन को खिलाऊंगा। चलो अब जल्दी से मछली को साफ कर लेता हूँ और उसके बाद ओवन में कुक कर लेता हूँ। तो ये हो गया है मेरी मालकिन के लिए मछली और झींगा तैयार। टॉमी कैसा है तू? मालकिन मैं अच्छा हूँ, आप जल्दी से खाना खा लो। अरे वाह टॉमी, क्या बात है, मछली और झींगा और साथ में केकड़ा। माँ कसम, आज तो मैं कुछ भी नहीं छोड़ूंगी, सब कुछ खा जाऊंगी। मैंने ये सब कुछ आपके लिए तो बनाया है, क्योंकि आप मेरा कितना ध्यान रखती हो। थैंक यू सो मच मालकिन।